तो वो कुत्ता है जिससे लोग डरते हैं ना, सब लोग, वो है ये कुत्ता। और आप जैसे बोलते हैं ना, ये मांसाहार करते हैं, हर समय अटैक करते हैं, तो भाई इसकी प्रवृत्ति देख के मेरे को नहीं लगता ये अटैक करता होगा किसी के ऊपर। और इसके खाने का तरीका देखो, आज चने और मूंगफली खा रहा है। हाँ, और ये प्यार से खा रहा है, देखो। मेरे पास कुछ नहीं था खाने को, तो मैंने ट्राई करके देखा एक बार भाई, चने मूंगफली खा सकता है, नहीं खाता। तो वो चने मूंगफली खाने का ट्राई कर रहा है और खा भी रहा है आराम से। कितनी हाइट है देखो, कितनी अच्छे है। तो अब मतलब मैं एक बात जरूर बताऊँ, आप एनिमल से प्यार कीजिए, तो आप थोड़ा प्यार, अपना हाथ थोड़ा आगे बढ़ाइए, यो आपसे प्यार करेंगे, लॉट ऑफ लव। इनके पास कोई स्वार्थ नहीं होता। इनके पास बताइए एक स्वार्थ है कि खाना खाने का, कि पेट के लिए जीते हैं। इनके पास चेतना नहीं है, इनके पास कोई समझ नहीं है, बस ये है। तो भाई इनसे प्यार करें, उनको वो करें। देखो आप कितना अच्छे से खाना वो खा रहा है ये आज। मतलब ये वो कुत्ता है, वो दूसरा आता है वो अलग टाइप वाला, ये आपको मतलब खाए तो। वो पानी कितने अच्छे से पी रहा है ना।